हेलो गाइस, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कभी कभी ऐसा होता है कि जब आप अपने कार का स्टीयरिंग मूव करते हैं तो उस समय आपके व्हील से और सस्पेंशन से एक अजीब टाइप का साउंड आता है। तो वो साउंड कहाँ से आता है, तो ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो पहले आपको मैं दिखा देता हूँ कि जब आपका व्हील रोटेट करता है तो कैसा मूवमेंट होता है। ये देखिए, यहाँ पे इस तरह से ये मूव करता है आपका व्हील। आपको दिख रहा होगा ये जो सस्पेंशन है वो भी साथ में मूव करता है। ये देखिए, इस तरह से ये रोटेट करता है। तो व्हील के साथ साथ ये सस्पेंशन का भी मूवमेंट होता है। इस तरह से आप देख सकते हैं, इस तरह से ये मूव करता है। तो ये जो सस्पेंशन है इसके टॉप मोस्ट पोर्शन में एक स्पेशल टाइप का बेयरिंग रहता है। अगर वो बेयरिंग कट जाता है तो यहाँ से साउंड आता है। तो आपको पता कैसे चलेगा? तो आप अपने कार को जैक कर लीजिए और उसके बाद आप स्टीयरिंग को रोटेट करके देखिए। तो अगर यहाँ से कोई साउंड आता है ऊपर से, तो इसका मतलब कि वो जो बियरिंग है वो डैमेज हो गया है या उसमें लुब्रिकेंट का ज़रूरत है। तो आप इसको रिपेयर कर सकते हैं। और ये सब जो बूट देख रहे हैं सब कुछ अलग से आता है, तो वो सब भी आप साथ में ही रिप्लेस कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर ये आप देखेंगे सस्पेंशन, तो इसका बेयरिंग तो सही है, अभी कोई साउंड नहीं आ रहा है। ये देखिए, कोई साउंड तो नहीं आ रहा है, बट इसका जो डैम्पर है वो लीक कर गया है। यहाँ से ऑयल का लीकेज आपको दिख रहा होगा। तो अभी तो ये चलेगा, बट फ्यूचर में हमें इसे चेंज करना पड़ेगा। और जब भी आप चेंज कीजिए तो ये बहुत लोग क्या करते हैं कि स्प्रिंग यही ओल्ड वाला रहने देते हैं और सिर्फ डैम्पर रिप्लेस करते हैं। तो मैं यही कहूँगा कि ये कंप्लीट असेंबली ही आप रिप्लेस कर दीजिए तो ज़्यादा बेटर रहेगा, कंप्लीट पीस ऑफ माइंड रहता है। और अगर आपका सही रोड है तो एक लंबा लाइफ के लिए चलता है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। और नेक्स्ट टाइम आपके कार में भी इस तरह का अगर साउंड का प्रॉब्लम आता है तो आप समझ सकेंगे कि ये साउंड कहाँ से आ रहा है और क्यों आ रहा है, और आप इसे सॉल्व कर सकेंगे। तो दोस्तों, प्लीज़ वीडियो को लाइक किए, अपने दोस्तों में शेयर किए, मेरे चैनल सब्सक्राइब किए, साथ में उस बेल आइकन को प्रेस किए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो आपके लिए बनाऊँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आप उसे सबसे पहले देख सकें। एंड एट लास्ट, थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।